आप सभी को मेरा सादर नमस्कार। आज मैं प्रस्तुत हूँ एक कविता के साथ। और सही मायने में कहा जाए तो यह सिर्फ एक कविता नहीं है, ये महाराणा प्रताप के बलिदान और शौर्य से लिखी गई उनकी असली गाथा का एक छोटा सा हिस्सा है। तो चलिए शुरू करते हैं। एक तेजस्वी राणा से रण स्वयं यूं भयभीत था, अगर लड़ाई भूमि पर तो बचना सिर्फ शोणित था। एकलिंगनाथ की भूमि का वो मेवाड़ी वीर था, प्रलय थी उसकी तलवारें, भाला अर्जुन का तीर था। मातृभूमि पर आंख उठे उन आंखों को अंधा कर दूंगा, चाहे मर जाऊं रक्षा में पर हथपथ शोणित कर दूंगा। ऐसी अग्नि के साथ क्या ओजस्वी वो ताप था, मेवाड़ी रक्त जो खोला था, तेजस्वी वो प्रताप था। अकबर की आंखें जब मेवाड़ियों पर आई थी, न संधि स्वीकार हुई न गुलामी छाई थी। भीलों से जब संधि कर राजपूती रण को उतरे थे, अकबर की सेना चौंक उठी जब तीरों ने जहर उगले थे। युद्ध छिड़ा घाटी पर अब हो रहा संग्राम था, लड़ता राणा वो चेतक पर करता ना तनिक विश्राम था। राणा के संगी साथी भी राणा के संग लड़ते थे, भीलू राणा और मान सिंह मुगलों पर भारी पड़ते थे। पठान की शमशीर भी शोणित में थी डूब रही, जयपुर के राणा मान की सिर्फ नजरें ही थी घूम रही। अकबर की विशाल सेना पर जो चंद सिपाही टूट पड़े, बकरों के बड़े से झुंडों पर जो चंद बाग थे टूट पड़े। केसरिया आसमान में केसरिया झंडे फहरे थे, केसरिया पगड़ी वालों के ही चारों ओर के पहरे थे। तलवारों के रणडंके का स्वर यूं गंभीर था, मानो लड़ता वह बादल या गोरा रणधीर था। जो चढ़ा वह चेतक पर तलवारें सारी लहर उठी, वेग बड़ा शोणित का तो मृत्यु भी ऐसे कहर उठी। देख चेतक सब चकित हुए, क्या लड़ता यह घोड़ा है, कल्ला के भांति योद्धा है जो जयमल तो के दौड़ा है। धड़ और सर की भीड़ में भी सरपट दौड़े जाता था, राणा जी जैसे श्वास भरे वो गजरत तोड़ा जाता था। थी उसमें कुछ बात तो जो वर्षा का जल ही पीता था, राणा की रक्षा करता था, राणा के खातिर जीता था। मुगल पड़े अब युद्ध में भारी, वक्त ने कहर ढाया था, लड़ते मेवाड़ी वीरों को न रक्त समेटे पाया था। बाहर रक्त मेवाड़ी देख राणा का लहू खोल उठा, कायर मुगलों का टोला भी फिर यलगारी नारा बोल उठा। गुस्साए राणा से लड़ने को बहलोल का मन था मचल उठा, अगले ही पल पक्षी क्रंदन बड़ी जोर से कहल उठा। क्या तलवार की धार थी जो घोड़े संग योद्धा काट दिया, बजरंग सा बल था भुजाओं में जो आधा आधा बांट दिया। देख हाल बहलोल का मुगलों को भय छाया, सब मुगल पथ से हटते जब चेतक पर राणा आया। हयों की भीड़ रुंडों पर मुकुटों पर दौड़ लगाती थी, मेवाड़ियों पर मुगलई सेना जी तोड़ जोर लगाती थी। पर अड़िग मेवाड़ी सैनिक की पगड़ी भी छू ना पाती थी, छल से सर उतार कर भी वो कबंदों से घबराती थी। कुछ मेवाड़ी कैसे लाखों मुगलई शीश उतारते, रणखेत में लड़ते वीर कहीं राणा के पैर पखारते। रणखेत में बिखरी लाशों को लाखों और निहारते, कैसे अधमरी सी सेना पर तरकश के तीर निकालते। मलंग तुरंग की हिनहिनाहट और गजों की चिंगाड़े क्रंदन करती लाशों के बीच यूं प्रताप दहाड़े। राणा ललकारा मान सिंह कहाँ छुपा बैठा है तू, क्यों राजपूती कलंकित कर अकबर पर ऐसे ऐंठा है तू। ढूंढे राणा मान को रण भीषण वो करता था, पर लिए तलवार हाथ में काली का खप्पर भरता था। जिधर से राणा गुजरते सन्नाटा छा जाता था, जैसे रण खेल देखने महाकाल आ जाता था। खरोचों से अधमरे पड़े अकबर के बड़े सिपाही, बड़े बड़े गजराजों पर थे डरपोक खड़े सिपाही। दौड़ दौड़ ललकार रहा था जैसे काल समय को, मान सिंह डर बुला रहा था और टुकड़ी विलय को। छनक छनक छिप छिप करती तलवारें बड़ी रोश में थी, कम होकर भी गिनती में सेना मेवाड़ी जोश में थी। कायर सैनिक तो मरते थे, शेर भी शहीद होते थे, पर कितने तो छोटे बच्चे थे जो सिसक सिसक कर रोते थे। अकबर की सेना में होकर जो कायर भी अभिमानी थे, वो ज्यादातर भारत के थे, हिंदू थे, हिंदुस्तानी थे। राणा की पुतली दौड़ रही थी मान सिंह की आंखों तक, हुकार जब उसकी उठती थी हिल जाते थे लाखों तक। इतने में दिखा मान हाथी पर बैठे लड़ता है, राणा का गुस्सा फूट पड़ा, कहा मुगलों को लेकर बढ़ता है, चल चेतक अब रुकना मत तू, अब एक पल को झुकना मत तू। देख लड़ता हाथी पर अकबर का मोहरा मान है, कायरों की निरीक्षण करना राजपूतों का अपमान है।
स्वाभिमान सम्मान सनातन सबसे ऊपर है मेरा, तू आसमान पर दौड़ रहा शत्रु भू पर है मेरा। रणखेत में लड़ते वीरों को है के वेग ने उछाल दिया, चेतक ने जिस पर पैर धरा उसका वो अंग उखाल दिया। भागा चेतक अब रुका नहीं, वह हाथी देख भी झुका नहीं, चढ़ गया वो हाथी पर जैसे छोटा सा पत्थर आया है। देख राणा की आंखों को अब मान सिंह घबराया है। छुप गया महावत के पीछे जब देखा रूप विकराल था, कट गया महावत भाले से जो विक्रम बल का कमाल था। देख दृश्य हाथी पर घोड़ा, मुगलों पर त्यों पड़ा हथौड़ा, नजरों में धूल भी जाती थी वो पलकें नहीं झपकती थी, बस तलवारों की छोर से शोणित की धार टपकती थी। ढालों पर लाशें उठा उछाल रहे थे मेवाड़ी, मुगलों के सर गर्दन से उखाल रहे थे मेवाड़ी। उतरा चेतक जब हाथी से तो पैर उसका घायल था, सैनिक तो सैनिक चेतक का स्वामी भी उसका कायल था। अब सूर्यास्त का समय हुआ, ना मेवाड़ी शेष बचे, थोड़े लड़ते थोड़े मरते कुछ के शीश ही शेष बचे। भारत पर कब्जा करना मुगलों के बस का था ही नहीं, यहाँ लंका का विभीषण है जो अपने घर में रहा ही नहीं। न जाने कितने मुगलों को घायल कबंदों ने मारा है, हम जितने रण भी हारे हैं सब जय चंदों से हारे हैं। भीलू राणा भी वीर हुए, ना हाकिम खां बच पाए थे, लड़ते कायर मुगलों से सिर्फ झाला मान बच पाए थे। राणा की रक्षा के खातिर झाला रण में तत्पर थे, रण में लड़ते वो शूरवीर रक्त से भरते खप्पर थे। सैकड़ों नंगी तलवारें राणा से लड़ने आई थी, कई रक्त रंगी तलवारें राणा पर पड़ने आई थी। समय रहते राणा से मुकुट लिया झाला ने, सौगंध दी राणा को जाने की अपने शोणित की ज्वाला से। चेतक दौड़ा रक्षा में 3 पैरों के बल पर, दौड़ा घोड़ा बिना श्वास लिए बिजली की तरह जल पर। अब भी चेतक रुका नहीं, थककर हारा पर झुका नहीं। विद्युत सा वेग था चेतक का, है था वायु विस्तार था, किसी नस्ल का घोड़ा था या कोई अवतार था। कूदा राणा को साथ लिए वो नाला पार कर हार गया, राणा चकित होकर देखे क्यों चेतक यूं हार गया। देखा चेतक का घाव तो राणा की आंखें भर आई, राणा के अश्रु देख चेतक की आंखें तर आई। सर गोद में रख चेतक का राणा फूट फूट कर रोया था, आज जिंदा रहकर भी राणा ने अपने प्राणों को खोया था। ना भील बचे ना हाकिम बचे, ना झाला बच पाए थे, उस घाटी से एक योद्धा सिर्फ राणा बचकर आए थे। युद्ध से तपती मिट्टी ने रक्त से प्यास बुझाई थी, जो रंग बदला मिट्टी का त्यों हल्दी कहलाई थी। रक्त के सैलाब की क्या भीषण सी तबाही थी, जहाँ रक्त सब बहकर आ गया बनी वो रक्त तलाई थी। आखिर में था वही हुआ, आखिर में कोई नहीं बचा, आखिर में था वही हुआ, आखिर में कोई नहीं बचा। आह आहटे आंसू आंखें बंधन क्रंधन नहीं बचा। जान जानवर खाते थे, वायस ऊपर मंडराते थे, मनुज की व्यथा देख अनायास डर जाते थे। गजों की शुंड हयों का रुंड, अंगों पर अंग पड़े थे, जो ढेर पड़ा था लाशों का उस पर कुछ शेर खड़े थे। श्रृगाल मौज मनाते थे, चीलें आंख चुराती थी, सुखमय होकर जंतु प्रजाति घाटी में शोर मचाती थी। धन्यवाद।